दोस्तों, अगर आपको किसी भी तरह की खांसी हो, चाहे ये कफ वाली खांसी हो या सूखी खांसी हो, उसमें बहुत ही कारगर ये दवा है। ये घरेलू काढ़ा जिसको बनाना है, 1 गिलास पानी लीजिए, 1 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच अजवाइन और 1 चम्मच गुड़ को डालिए। डाल के पानी को उबालिए और उस जब तक पानी आधा ना हो जाए इसको खूब उबालना है। मेजरमेंट से बनाइएगा। और 1 इंच अदरक का टुकड़ा और 10 से 15 गोल मिर्च को कूट लीजिए। कूट के उसमें डाल दीजिए और अच्छी तरह से उबालिए। जब आधा रह जाए तब इसको गैस से उतार लीजिए और थोड़ा पीने लायक होने दीजिए। इसको 3 भाग में बांट लीजिए। बांट के इसको सुबह शाम रात को लीजिए। पीने के बाद आधा घंटा पानी नहीं पीना है। जैसे कफ सिरप पीते हैं हम लोग तो पानी नहीं पीते हैं, उसी तरह से पीना है इसको। और ये आजमाया हुआ नुस्खा है, आप लोग करके देखिए। जैसी अगर ज़्यादा खांसी है तो 3 दिन करिए, 5 दिन करिए और आपकी खांसी बहुत आराम हो जाएगी।